क्या नज़ारा है, देखने में ही मजा आता। देखो दो, इस साइड भी पेड़, इस साइड भी पेड़, बीच में रास्ता। ये लग रहा है क्या घेरा हुआ नहीं। ओ माय गॉड, ये क्या है? कुछ अजीब सा लग रहा है। वाह, ये गेट देखो, क्या गेट है। दिस इज टाइगर। ओ माय गॉड, आदिवासी के एरिया में पहुंच गया भाई लोग। तो हम लोग अभी इधर आए हैं। नहीं नहीं, और ये कितना खूबसूरत नज़र है, देख लो। आप लोग को पहुंचने से पहले ही मैं पहुंच ना जाऊं। और क्या बना हुआ है देखने में, ब्यूटीफुल, दिस इज ब्यूटीफुल। ओके बाय।